और मित्रों कमें कई सोच रही थी ना चिड़िया के झाड़ जा पैंदा बई आ जो मौसम बदलदा ना इन्ना दे फर जे निकल फर जे जूं के बहुत डिगे पे आ निकल के झाड़दी हुंदे आ हर नवीं पूछा आए दी ना कोई चक्कर नहीं हुंदा ते ब्रीडिंग चलदी है कि बढ़िया आ भी जोड़ा बैठा ते हुण कल वीडियो आऊगी भी चिड़िया अंडे क्यों तोड़दियां ने क्योंकि मैनू भी इधर बहुत लोग कहते हैं इधर भी आके देख के जा ते उही तोड़दियां पहली गल तो जोड़े पूरे नहीं हुंदे ते बाकी कल नू मिलदे आ